पूरा रेडी। चिकन सूप घी ऐड कर लेने सबसे पहले। हम ऐड करते हैं जिंजर, ब्लैक पेपर, गार्लिक, अनियन, स्टार फूल और एक इलायची और एक बड़ी दालचीनी। इसमें ऐड करते हैं 1 चम्मच नमक, ऐड करते हैं कटा हुआ टमाटर, पालक ऐड करते, बढ़िया से हम मिला लेते हैं। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते, इसको बंद करके 2 सीटी आने तक पका। 2 सीटी भी है, पूरा बन के रेडी हो गया।